हेलो दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो प्रमा DVR से रिलेटेड। कहीं पर भी जो हम लोग प्रमा DVR को इंस्टॉल करते हैं, प्रमा DVR को इंस्टॉल करने के बाद में एक थोड़े दिन जाते हैं, उसके बाद में साउंड आना चालू होता है DVR से। DVR की स्क्रीन के ऊपर लेकर जाकर आपको मैं दिखाने वाला हूँ उसका साउंड की वजह क्या है आने की, और साउंड को किस तरह से बंद किया जाता है। तो ये वीडियो के थ्रू आप बने रहिए। चलिए चलते हैं प्रमा DVR के स्क्रीन के ऊपर। जैसे ही हम लोग प्रमा DVR की स्क्रीन के ऊपर आते हैं, राइट क्लिक कर लेना है। राइट क्लिक करके DVR का जो अपना पासवर्ड रहेगा या पैटर्न रहेगा उसको DVR को डाल के यहाँ से DVR को ओपन करें। ओपन करने के बाद में हमें राइट की तरफ में ये जो आइकन दिख रहा है घंटी का, इसके नीचे अलार्म एंड एक्सेप्शन लिखा हुआ है, तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। एक्सेप्शन यानी कि मान लीजिए अब नॉर्मल चीज़ों को DVR के रिलेटेड एक्सेप्शन कहा जाता है, जैसे कि नेटवर्क DVR को ना मिलना प्रॉपर तरीके से, या मान लीजिए आपकी हार्ड डिस्क एरर आना, या हार्ड डिस्क का रिकॉर्डिंग को ना डिलीट कर पाना। ये चंद चीज़ें हैं जो एक्सेप्शन में आती हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि नीचे अलार्म एक्सेप्शन में रिकॉर्डिंग एक्सेप्शन भी दिया हुआ है, नेटवर्क डिसकनेक्टेड भी दिया हुआ है, यहाँ पे हार्ड डिस्क एरर भी दिया हुआ है। इन तीनों चीज़ों से मुझे यहाँ पे बीप की साउंड आ रही है। रिकॉर्डिंग जो है प्रॉपरली नहीं कर पा रही है, इसकी वजह से यहाँ पे एरर आ रहा है। चलिए उस एरर को पहले तो हम लोग बंद कर लेते हैं, यानी कि उस साउंड को बंद कर लेते हैं जो आ रहा है। इसको यहाँ से निकाल देते हैं। यहाँ लेफ्ट की तरफ में, ऊपर की तरफ में मैं होम दिया हुआ है। होम में चले जाने के बाद में लाइव है, प्लेबैक है, यहाँ पे सर्च ऑप्शन दिया है, यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन है। कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जाने के बाद में नीचे यहाँ पे ईजी मोड दिया हुआ है। जैसे हम ईजी मोड को क्लिक करते हैं, यहाँ पे एक और ऑप्शन आ जाता है एक्सेप्शन का। आप देख सकते हैं, हम लोग एक्सेप्शन के अंदर चले जाते हैं। यहाँ से जो है हार्ड डिस्क एरर के ऊपर चले जाते हैं, क्योंकि हमारा वहाँ पे अलार्म में हार्ड डिस्क एरर के ऊपर दिखा रहा था। तो आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे ऑडियोबल वार्मिंग यहाँ से चालू है, तो इसे यहाँ से डिसेबल कर लेते हैं और देख लेते हैं नीचे की तरफ में नेटवर्क डिसकनेक्शन के ऊपर आ रहा था। यहाँ पे IP कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर चेक कर लेते हैं, IP कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर भी बंद कर लेते हैं। इल्लीगल लॉगिन यहाँ पे दिया हुआ है, और नीचे की तरफ में रिकॉर्डिंग एक्सेप्शन दिया हुआ है। रिकॉर्डिंग एक्सेप्शन के अंदर जाने के बाद में आपको यहाँ से भी इसको डिसेबल कर देना है, और इवेंट हिट को यहाँ से डिसेबल कर देना है, अप्लाई कर देना है। जैसे हम लोग अप्लाई करेंगे आपके DVR के अंदर का साउंड बंद हो जाएगा, लेकिन उसकी जो प्रॉब्लम बंद नहीं होगी जब तक आप जो है उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करते। अगर आपके हार्ड डिस्क के ऊपर एरर आ रहा है, यानी कि ऑडियोबल वार्मिंग जो आपको साउंड के थ्रू सुनाई दे रहा है उसको आपने बंद कर लिया है, फिर भी जो है आपकी रिकॉर्डिंग वहाँ पे नहीं होगी, तो आपको वहाँ पे जो है रिकॉर्डिंग के लिए हार्ड डिस्क चेंज करके देखना है, या DVR का अडेप्टर भी प्रॉब्लम दे सकता है। आप वहाँ पे नेटवर्क की अगर एक्सेप्शन आ रही है आपको, यानी कि वार्निंग आ रही है, तो नेटवर्क को आप प्रॉपरली चेक कर लीजिए एक बार। डिसकनेक्ट हो रहा है, फिर उसके बाद में कनेक्ट तो नहीं हो रहा है, तो इसकी वजह से वहाँ पे आपको वार्निंग भी आ सकती है। तो मैंने आप तक ये वीडियो लेकर आया हूँ, तो आपको ये वीडियो कैसी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने पर मेरे ऐसे ही वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। चलिए चलते हैं।